अभी मेरे को समझ में आया इसका एक्चुअली प्रॉब्लम क्या है। इसका पूरा गियर बॉक्स बाहर निकलना पड़ेगा। गियर बॉक्स? फिर तो बहुत वक्त लगेगा। ये जो रोलर को खांदे बोलो लास्ट टाइम के लेके जाओ। रोलर खांदे और होंगे कि मला भी जतरा लगी। बंद कर। करना क्या बोलो? अरे मैकेनिक को बोलो और पूरा गियर बॉक्स बाहर निकलवाओ। ये जो बोल रहा है ना करो। मशीन में लेके आना 4-5 खड्डा गिर गया उसको भरने का है। भाऊ